प्रिय अभिभावकों, पेश की अगली गतिविधि में आपका स्वागत है। आज की गतिविधि है प्रकृति जर्नलिंग। यह गतिविधि बच्चों को अर्थपूर्ण अन्वेषण और जिज्ञासा में संलग्न करती है, जिससे पर्यावरण के प्रति आजीवन संबंध और संरक्षण की भावना विकसित होती है। प्रकृति जर्नलिंग क्या है? यह एक ऐसी गतिविधि है जिसमें बच्चे प्राकृतिक दुनिया के अपने अवलोकनों को चित्रों और नोट्स के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं, जिससे पर्यावरण के प्रति जागरूकता और जिज्ञासा बढ़ती है। गतिविधि के लिए आवश्यक सामग्री: खाली नोटबुक या जर्नल, पेंसिल, रंगीन पेंसिल या मार्कर, प्रकृति अवलोकन उपकरण जैसे आवर्धक लेंस या फिर दूरबीन। इस गतिविधि में छात्रों को प्रकृति जर्नलिंग से परिचित कराएं और प्राकृतिक दुनिया के अवलोकनों को लिखने में और उसके महत्व को समझाएं। दूसरा, छात्रों को एक प्रकृति वॉक पर ले जाएं और उन्हें अपने जर्नल में पौधों, जानवरों और पर्यावरण की अन्य विशेषताओं का अवलोकन और स्केच करने के लिए प्रोत्साहित करें। छात्रों को अपने जर्नल में प्रविष्टियां साझा करने और अपने अवलोकनों पर अपने सहपाठियों के साथ चर्चा करने के लिए समय दें। अपने बच्चे के साथ चर्चा करें कि उन्हें इस गतिविधि से क्या सीख मिली और इस गतिविधि में उन्हें सबसे अच्छा क्या लगा। धन्यवाद अभिभावकों, आशा है कि आपके बच्चे ने इस गतिविधि का आनंद लिया और आपको भी मज़ा आया। हम अनुरोध करते हैं कि कृपया अपने बच्चों की इस गतिविधि को करते हुए एक तस्वीर या वीडियो भेजें। किसी भी संदेह या सुझाव के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं।